Wish to study and settle abroad? With India's most trusted company, more than 3,000 plus visas in the past year. Meet international delegates. Get scholarship up to rupees 40 lakhs. More than 2,000 plus programs to choose from. Awarded number one consultant by Canadian and American institutes. Visit www.landmarkimmigration.com. ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਅਜੀਤ ਵੈਬ ਟੀਵੀ ਦੇਖ ਰਹੇ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਮੈਂ ਹਾਂ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਕੌਰ ਤੇ ਅਜੀਤ ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਇਸ ਬੁਲੇਟਿਨ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਨਜ਼ਰ ਮਾਰਦੇ ਹਾਂ ਅੱਜ ਦੀਆਂ ਚੋਣਵੀਆਂ ਖਬਰਾਂ ਤੇ ਲੁਧਿਆਣਾ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਗਵਾੜਾ ਵਿੱਚ ਵੱਡੀ ਵਾਰਦਾਤ ਫਾਇਰਿੰਗ ਕਰ ਲੁੱਟਿਆ ਸੋਨਾ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਹੇਠ ਫਰੀਦਕੋਟ ਵਿੱਚ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਨੇ ਕੀਤਾ ਰੋਸ ਮੁਜ਼ਾਹਰਾ ਭਾਜਪਾ ਨੂੰ ਬਿਨਾਂ ਸ਼ਰਤ ਸਮਰਥਨ ਦੇਣ ਤੇ ਬੈਂਸ ਨੇ ਘੇਰਿਆ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਤੇ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਚੋਣਵੀਆਂ ਖਬਰਾਂ ਦਾ ਵਿਸਥਾਰ ਤੇ ਕੁਝ ਹੋਰ ਅਹਿਮ ਖਬਰਾਂ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਲੁੱਟ ਖੋਹ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਦਿਨੋ ਦਿਨ ਵੱਧ ਰਹੇ ਨੇ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਬਿਹਾਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪੰਜਾਬ ਹਥਿਆਰਾਂ ਦੀ ਮੰਡੀ ਬਣ ਗਿਆ ਏ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨ ਲੁਧਿਆਣਾ ਵਿੱਚ ਹੋਈ ਵੱਡੀ ਲੁੱਟ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅੱਜ ਲੁਟੇਰਿਆਂ ਨੇ ਹੌਸਲੇ ਬੁਲੰਦ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਹੋਏ ਗੋਲੀਆਂ ਚਲਾ ਕੇ ਸੁਨਿਆਰੇ ਦੀ ਦੁਕਾਨ ਵਿੱਚ ਲੁੱਟ ਦੀ ਵਾਰਦਾਤ ਨੂੰ ਅੰਜਾਮ ਦਿੱਤਾ ਲੁਟੇਰਿਆਂ ਵੱਲੋਂ ਪਿੰਡ ਪਾਸਟਾਂ ਸਥਿਤ ਕਾਲੀਆ ਗਹਿਣੇ ਨਾਮ ਦੀ ਦੁਕਾਨ ਵਿੱਚ ਵਾਰਦਾਤ ਨੂੰ ਅੰਜਾਮ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਲੁਟੇਰਿਆਂ ਨੇ ਦੁਕਾਨ ਮਾਲਕ ਅਤੇ ਉਸਦੇ ਵਰਕਰ ਨੂੰ ਗੋਲੀ ਮਾਰ ਕੇ ਸੋਨੇ ਦੇ ਗਹਿਣਿਆਂ ਨੂੰ ਲੁੱਟ ਲਿਆ ਫਗਵਾੜਾ ਪੁਲਿਸ ਮਾਮਲੇ ਦੀ ਜਾਂਚ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਤਕਰੀਬਨ 1:45 'ਤੇ 3 ਤੋਂ 4 ਨੌਜਵਾਨ ਇੱਥੇ ਆਏ ਇੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਕਾਲੀਆ ਜੂਲਰ ਦਾ ਉੱਥੇ ਲੁੱਟ ਖੋਹ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਜੂਲਰ ਵਾਲੇ ਨੇ ਕਾਫੀ ਹਿੰਮਤ ਦਿਖਾਈ ਜਦੋਂ ਹੱਥੋਂ ਪਾਈ ਹੋਏ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਤੋਂ ਉਹਨੂੰ ਜ਼ਖਮੀ ਕਰਕੇ ਉਹ ਭੱਜ ਗਏ ਸੀ ਮੌਕੇ 'ਤੇ ਕੀ ਲੱਗਾ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਦੀ ਲੁੱਟ ਹੋਈ ਆ ਉਹ ਹਲੇ ਜ਼ਖਮੀ ਹੈ ਜੀ ਹਲੇ ਦੱਸ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਕਿਉਂਕਿ ਗੋਲਡ ਵਗੈਰਾ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਹੀ ਦੇਖਿਆ ਸਾਰਾ ਉੱਥੇ ਪਿਆ ਹੈ ਲੋਕ ਇਹ ਹੁਣ ਕਾਲੀਆ ਜੀ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਪੁੱਛ ਕੇ ਪਿਆ ਤਾਂ ਫਿਰ ਹੀ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਅੱਗੇ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਹੋਊਗਾ ਪਰ ਜੋ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਜੂਲਰੀ ਵਗੈਰਾ ਉੱਥੇ ਹੀ ਹੈਗੀ ਫਿਰ ਵੀ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਹੀ ਇਸ ਬਾਰੇ ਦੱਸ ਸਕਾਂਗੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਖਣ ਜਾਏ ਕਿ ਫੋੜੇ ਦਿਨ ਦੇ ਆ ਰਹੇ ਲੁੱਟ ਦੀਆਂ ਵਾਰਦਾਤਾਂ ਚਾਹੇ ਉਹ ਸੁਨਿਆਰੇ ਦੀ ਲੁੱਟ ਦੀ ਕਰ ਲਈਏ ਜਾਂ ਬੈਂਕ ਡਕੈਤੀ ਬੈਂਕ ਡਕੈਤੀ 'ਚ ਵੀ ਸਾਡੇ ਬੰਦੇ ਨਾਮਜ਼ਦ ਹੈਗੇ ਆ ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਪਹਿਲੋਂ ਇੱਕ ਸੋਨੇ ਦੀ ਦੁਕਾਨ 'ਤੇ ਲੁੱਟ ਖੋਹ ਹੋਈ ਸੀਗੀ ਉਹਦੇ 'ਚ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕਾਫੀ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਔਰ ਸਾਡਾ ਆਲਮੋਸਟ ਹੋਰ ਵੀ ਕੇਸ ਸਾਡਾ ਟਰੇਸ ਹੀ ਹੈਗਾ ਆ ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਅਸੀਂ ਛੇਤੀ ਟਰੇਸ ਕਰ ਲਾਂਗੇ ਔਰ ਪਬਲਿਕ ਸੇਫਟੀ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਪਬਲਿਕ ਬੜੀ ਇਸ਼ੂ ਆ ਨਾ ਇਹ ਪਬਲਿਕ ਦੇਖੋ ਪਬਲਿਕ ਸੇਫਟੀ ਲਈ ਅਸੀਂ ਵਚਨਬੱਧ ਹਾਂ ਔਰ ਹਰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਜਿੱਦਾਂ ਪਹਿਲੋਂ ਪਬਲਿਕ ਦਾ ਜਾਨ ਮਾਲ ਦੀ ਰੱਖਿਆ ਕੀਤੀ ਇੱਦਾਂ ਹੁਣ ਵੀ ਅਸੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਕਰਾ ਰਹੇ ਜੇ ਗੱਲ ਕਰੀਏ 5 ਸਟਾਰ ਲੁੱਟਦੀ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਕਿੰਨੀਆਂ ਕੁ ਗੋਲੀਆਂ ਮੌਕੇ 'ਤੇ ਚੱਲੀਆਂ 2 ਗੋਲੀਆਂ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਨੇ ਅੱਜ ਫਰੀਦਕੋਟ ਵਿੱਚ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਹੇਠ SSP ਦਫ਼ਤਰ ਸਾਹਮਣੇ ਕਾਂਗਰਸ ਸਰਕਾਰ ਵਿਰੁੱਧ ਰੋਸ ਮੁਜ਼ਾਹਰਾ ਕੀਤਾ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਨੇ ਕਾਂਗਰਸ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਕਾਰਗੁਜ਼ਾਰੀ ਦੀ ਸਖ਼ਤ ਆਲੋਚਨਾ ਕੀਤੀ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਸ ਸਰਕਾਰ ਉੱਤੋਂ ਆਮ ਜਨਤਾ ਦਾ ਭਰੋਸਾ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉੱਠ ਚੁੱਕਾ ਹੈ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਨੇ ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਸੂਬਾ ਪੱਧਰੀ ਸਮੱਸਿਆਵਾਂ ਗਿਣਵਾਈਆਂ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਹੇਠਲੀ ਸਰਕਾਰ ਗੈਰ ਕਾਨੂੰਨੀ ਮਾਈਨਿੰਗ ਭਾਵ ਰੇਤੇ ਦੀ ਗੈਰ ਕਾਨੂੰਨੀ ਪੁਟਾਈ ਨੂੰ ਹੀ ਠੱਲ ਨਹੀਂ ਪਾ ਸਕੀ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਸਰਕਾਰ ਸ਼ਰਾਬ ਦੀ ਗੈਰ ਕਾਨੂੰਨੀ ਵਿਕਰੀ ਰੋਕਣ ਤੋਂ ਵੀ ਅਸਮਰੱਥ ਰਹੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਆਪਣਾ ਕੋਈ ਵੀ ਵਾਅਦਾ ਪੂਰਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕੀ ਬਹੁਤ ਦੁੱਖ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਮੇਨ ਗਵਾਹ ਇੱਕੋ ਇੱਕ ਗਵਾਹ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ MLA ਨੇ ਅਤੇ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਕਰਤਾ ਆਤਮ ਹੱਤਿਆ ਕਰਨ ਦੇ ਇਹ ਤੋਂ ਮਾੜੀ ਗੱਲ ਕੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਆ ਸਾਜਿਸ਼ ਕਾਂਗਰਸ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਹੈ ਇਹਦੇ ਸਾਰਾ ਬਚਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਉਹਨੇ ਗਵਾਹ ਨੇ ਆਪ ਕਿਹਾ ਉਹਦੀ ਵਾਈਫ ਨੇ ਧਰਮਪਤੀ ਨੇ ਆਪ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਮੇਰੇ ਹਸਬੈਂਡ ਦੇ ਘਰ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਪਾਉਂਦੇ ਰਹੇ ਕਿ ਤੂੰ ਗਵਾਹੀ ਤੋਂ ਮੁੱਕਰ ਇਸ ਕਰਕੇ ਜੇ ਸਰਕਾਰ ਐਕਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦੀ ਇਹਨਾਂ ਮੰਤਰੀਆਂ 'ਤੇ ਜਾਂ ਦੋਨੇ ਲੋਕਾਂ 'ਤੇ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਵਾਈਜ਼ ਧਰਨੇ ਦੇਊਗਾ ਲੀਗਲ ਜੋ ਲੋੜ ਪਈ ਅਸੀਂ ਕਰਾਂਗੇ ਜੋ ਕਰਨਾ ਪਏ ਪਰ ਅਸੀਂ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਦਵਾਵਾਂਗੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਸ਼੍ਰੀ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਕੰਪਲੈਕਸ ਵੱਲ ਜਾਂਦੇ ਵਿਰਾਸਤੀ ਮਾਰਗ ਤੇ ਬੁੱਤਾਂ ਨੂੰ ਹਟਾਉਣ ਦਾ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਇਹਨਾਂ ਬੁੱਤਾਂ ਕਾਰਨ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੀ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਰੋਸ ਪਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀ ਪਿਛਲੇ ਕਈ ਦਿਨਾਂ ਤੱਕ ਇੱਥੇ ਕੁਝ ਸਿੱਖ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਨੇ ਇਸੇ ਮੁੱਦੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਰੋਸ ਮੁਜ਼ਾਹਰਾ ਵੀ ਕੀਤਾ ਸੀ ਦਰਅਸਲ ਇਹਨਾਂ ਬੁੱਤਾਂ ਦੀ ਰਾਤ ਸਮੇਂ ਤੋੜ ਭੰਮ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਮਾਮਲਾ ਭਖਿਆ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਬੁੱਤਾਂ ਦੀ ਭੰਮ ਤੋੜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੁਝ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ ਰੋਸ ਧਰਨੇ 'ਤੇ ਬੈਠੇ ਲੋਕਾਂ ਵੱਲੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਦੀ ਰਿਹਾਈ ਅਤੇ ਇਹ ਬੁੱਤ ਹਟਾਉਣ ਦੀ ਮੰਗ ਲਗਾਤਾਰ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਸੀ ਮਾਮਲਾ ਪੱਖਦਾ ਵੇਖ ਕੇ ਹੀ ਕੱਲ੍ਹ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਨੇ ਬੁੱਤ ਹਟਾਉਣ ਦੇ ਹੁਕਮ ਜਾਰੀ
जारी किए सन, जिस ते अमल करदिया अज सवेरे ही यह बुत हटाने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई। दिल्ली विच अकाली दल वालों भाजपा नूं बिना किसी शर्त समर्थन दिते जाण तों बाद लोक इंसाफ पार्टी के प्रधान सिमरजीत सिंह बैंस ने अकाली दल ते निशाना साध्या है। बैंस ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करदिआं कहा कि नागरिकता सोध बिल के विरोध कारण अकाली दल ने दिल्ली विच भाजपा नूं समर्थन देण तों मना किया सी। उन्हां कहा कि ना तो अजे तक नागरिकता सोध बिल विच कोई सोध हुई है ते ना ही सरकार ने इस कानून नूं वापस लिया। इस दे बावजूद अकाली दल ने भाजपा नूं समर्थन देण दा ऐलान कर दिता। इस दे नाल ही बैंस ने पंजाब सरकार ते भी निशाने साधे ते कहा कि सरकार ने अजे तक जनता नाल कीते वादे पूरे नहीं कीते। श्रोमणी अकाली दल बीजेपी नू अनकंडीशनल सपोर्ट, पहला हरियाणे दे विच बीजेपी ने करारी चपेड़ बादलों के अकाली दल के मूँह ते मारी, उस तो बाद दे विच दिल्ली दे इंसीडेंट हो गया। बादल अकाली दल दे लीडर बादल साहब ते दूसरे तीसरे कहिंदे सी वी असीं नागरिकता सोध बिल नू लैके दिल्ली दे विच गठजोड़ भाजपा नालों तोड़िया, ते हुण ओह नागरिकता सोध बिल की बीजेपी ने वापस लै लिया कि मुसलमान कम्यूनिटी नू उस नागरिकता सोध बिल का हिस्सा बना लिया। सो ये तो वह गल हुई, सदी ना बुलाई मैं लड़े दी ताई। सुखबीर बादल होर ने थुक के चट लिया, पहला बड़ा कुछ बोलते सी, दोबारा फिर बीजेपी नू अनकंडीशनल सपोर्ट, एंड अन्ने नू मीणा सौ को वल पा के टक्करदा। बीजेपी ते बादलों का साथ जिहड़ा पंजाब दे विच, मैं पहला कहा सी उस दिन जिदन बीजेपी ते अकाली दल का गठजोड़ दिल्ली जो टुटिया, पत्रकार पुछते सी भी पंजाब दे विच की होगा, मैं उदन ही कहा सी कि पंजाब दे विच ये गठजोड़ कदे नहीं टुटना। बीजेपी की कमजोर लीडरशिप पंजाब दे अंदर सिर्फ तो सिर्फ पांच चार सीटां वधाउण तक जिहड़ा राम दुहाई पाउंदे आ, रौला पाउंदे आ, इस तों इलावा कुछ नहीं हैगा। कोरोना वायरस का एक मामला केरल विच पाया गया है। कोरोना वायरस का यह मामला एक विद्यार्थी विच पाया गया जो वुहान यूनीवर्सिटी चीन विच पढ़ता सी। रिपोर्टा मुताबक मरीज की हालत स्थिर है ते जिस ते बरीकी नाल नज़र बना के रखी गई है। चीन विच फैलिया कोरोना वायरस दुनिया के कई देशों विच दस्तक दे रहा है। चीन विच कोरोना वायरस कारण 38 होर लोगों की मौत होने दे नाल मरण वाले की गिनती 170 हो गई है। इस दे नाल ही चीन सने इस बीमारी नाल पीड़ित मरीजों की कुल गिनती 7783 तक पहुँच गई है। बठिंडा विखे मुल्तानिया रोड से गुब्बारे भरन वाला सिलंडर फट गया। इस हादसे में एक औरत सने तीन लोग जख्मी हो गए, जिन्होंने तुरंत सहारा क्लब की टीम ने बठिंडा के सिविल हस्पताल पहुंचाया। मौके पर पहुंची पुलिस ने सारे समान को कब्जे में लेकर जांच शुरू कर दी है। जानकारी देंदे पुलिस मुलाजम ने कहा कि सानू पता लगा कि मुल्तानिया रोड से गुब्बारे भरन वाला सिलंडर फट गया है, तो असी मौके पर पहुंचे तो समान को कब्जे में लेकर थाने पहुंचा दिता, तो जख्मियों को तुरंत सहारा वर्करों वालों सिविल हस्पताल पहुंचाया गया। हुआ गया गुब्बा अपने गुब्बारे से गैस भर रहे थे तो वह ब्लास्ट बहुत जबरदस्त होया, घट्टो घट भी मेरे हिसाब नाल भी 100 फुट दूर जाके डिगया वह पता बिल्कुल। असं कम कर रहे थे, साढ़े को ही डिगया ना, असं बच गए। असं लेबर का कम करते हैं जी, नहीं नुकसान तो नहीं होया जी कोई ज़्यादा, इतने जो बंदे गैस भर रहे थे उन्होंने कोई सट्टा सुट्टा बजे। सानू इतने पता लगे भी जो गुब्बारा फैलाने वाले सिलेंडर है ये फट गया सीगा, ये फटन नाल दो बंदे जख्मी हो गए, जिन्हां दी कोई गैस वगैरह कोई अखां च पै गई उन्हां नूं तुरंत ही एंबूलेंस बुला के हस्पताल पहुँचाता उन्हां नूं, बाकी जो बनती कार्रवाई इन्हां ते कीती जाऊगी। बाकी सर सारा समान जिहड़ा इन्हां दा सीगा जो खिड़ रहा सीगा वो कब्जे विच लै लिया, वो असीं जिस तरह कार्रवाई बनती है उस तरह कार्रवाई कीती जाऊगी। खालसा फुटबॉल क्लब ते ग्लोबल सिख स्पोर्ट्स फैडरेशन वालों 550 साल प्रकाश पुरब नूं समर्पित करवाया जा रहा पहला सिख फुटबॉल कप अज खालसा कॉलेज विखे आरंभ होया। इसकी रस्मी आरंभता तख्त श्री केसगढ़ साहिब के जथेदार सिंह साहिब ज्ञानी रघुबीर सिंह वालों की गई। खालसा फुटबॉल क्लब के चेयरमैन हरजीत सिंह गरेवाल ने दसिया कि सिख फुटबॉल कप विच पंजाब ते चंडीगढ़ दीआं 23 टीमां दे साबत सूरत खिडारी हिस्सा लेंगे ते ए मैच पंजाब दे वख-वख जिलों में करवाए जाएंगे। प्रचार कमेटी कौमी फाइनल मैच जो कि 8 फरवरी नूं मोहाली विखे होगा, विचों जेतू रहने वाली टीम नूं 5 लाख ते दूजे स्थान ते रहने वाली टीम नूं 3 लाख रुपए का इनाम दिता जाएगा। खालसा फुटबॉल क्लब अते सिख स्पोर्ट्स कौंसल दे सहयोग नाल सांझे उपराले सदका अज खालसा फुटबॉल क्लब का उद्घाटनी मैच खालसा कॉलेज के महान ग्राउंड दे विच हो रहा।
इस दे विच अज दे उद्घाटनी मैच दे विच मानयोग सिंह साहब ज्ञानी रघबीर सिंह जी जथेदार तख्त श्री केसगढ़ साहब उचेचे तौर पर पहुँच रहे हैं उन्हां दी रहनुमाई हेठ यह जी अज का उद्घाटन हो रहा। सो खालसा फुटबॉल क्लब बनाउण दा जिहड़ा साडा उद्देश है वह सिख नौजवानों के विचों जिहड़े नशियां दी लानत नूं दूर करन दे लई, दूसरा सिख नौजवानों की जिहड़ी पछाण है संसार भर दे विच सिख धर्म की पछाण बनाउण दे लई इह खालसा फुटबॉल क्लब की स्थापना की गई आ। सो असी इस समय पंजाब दे विच्चों जिला वाइज जिहड़ियां टीमां वो सिलेक्ट कीतियां ने जिन्हों का अज उद्घाटनी मैच दो टीमों का होगा, उपरंत फाइनल क्वार्टर फाइनल सैमीफाइनल फाइनल जिहड़ा मैच है चंडीगढ़ विखे 8 जिहड़ी आ फरवरी नूं होण जा रहा। इस मैच दे विच असीं फुटबॉल क्लब नूं उत्साहित करन दे लई प्रोत्साहन करन दे लई असीं बहुत वड्डे जिहड़े इनाम आ जिहड़ी जेतू टीम नूं जिहड़ी आ साडी उह 5 लख दा इनाम और जिहड़ी रनर अप टीम रहनी आ उहनूं 3 लख दा इनाम अते कोच साहिबानां दे लई वी बड़े वधिया जिहड़ी इनाम असीं रखे हुए ने। सो साडा इह जतन है कि खालसा फुटबॉल क्लब दे राहीं सिख नौजवानां साबो सूरत नौजवान असीं इस साडियां टीमां दे मैंबर ने। सो उस तों बाद असीं इक फाइनल टीम समुचे मैच करा के फाइनल टीम असीं कढ़ांगे जिहदी फाइनल टीम जिहड़ी लगातार उहदी प्रैक्टिस करवा के असीं देश भर दे विच और इंटरनेशनल पद्धर ते जिहड़ियां जिहड़ियां विदेशां दे क्लबां ने उहनां दे नाल साडे जिहड़े मैच आउण वाले समें दे विच खालसा फुटबॉल क्लब वल्लों होया करनगे जी। दिल्ली दे जामिया इलाके विच नागरिकता सोध कानून विरुद्ध चल रहे विरोध प्रदर्शन दौरान एक व्यक्ति पिस्तौल लहराउंदे देखा गया। उक्त नौजवान पुलिस दे सामने निडर होकर पिस्तौल दिखाउंदा रहा, फिर उसने गोलियां चलाईयां जिस विच एक विद्यार्थी जख्मी हो गया। हालांकि यह दावा किया जाता है कि विद्यार्थी नूं नौजवान ने नहीं बल्कि पुलिस की गोली लगी है। विद्यार्थी नूं होली फैमिली हस्पताल ले जाया गया, फिलहाल पुलिस ने नौजवान नूं गिरफ्तार कर लिया है। यह घटना जामिया मिलिया इस्लामिया यूनीवर्सिटी तो लैके राजघाट वल मार्च दौरान हुई। हैरानी की गल है कि इन्नी सख्त सुरक्षा हेठ वह नौजवान पिस्तौल लैके उत्थे किवें पहुंचा। उत्थे मौजूद लोगों का कहना है कि इस समय दौरान दोषी नौजवान भारत माता की जय दिल्ली पुलिस जिंदाबाद ते वंदे मातरम दे नारे लगा रहा सी। बठिंडा विजिलेंस पुलिस ने अज नगर निगम के एक कलर्क को 8,000 रुपये रिश्वत लैंदिया रंगे हथी फड़िया। जानकारी अनुसार सुखदेव सिंह वासी बठिंडा ने नगर निगम तो क्लीयरेंस सर्टिफिकेट लैना सी तां उसके बदले कलर्क ने उस तो 10,000 रुपये की मांग की, जिसका 8,000 रुपये विच सौदा तय हो गया। उस तो बाद सुखदेव सिंह ने विजिलेंस पुलिस को पहुंच की तो विजिलेंस की टीम ने मौके पर पहुंच के कलर्क को 8,000 रुपये रिश्वत लैंदिया रंगे हथी काबू कर लिया। पंजाब भर में अज बसंत पंचमी दीआं रौनकां लगियां रहियां, लोगों ने गुरु घरां विच जा के मत्था टेक अपना जीवन सफला बनाया। इस दौरान पटियाला दे गुरद्वारा श्री दुख निवारण साहिब विच तड़कसार तो ही संगतां वड्डी गिनती विच इशनान कर गुरु घर विच नतमस्तक हुईआं। तुहानूं दस दईए कि संगतां लई श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी अते पुलिस प्रशासन ने पुख्ता प्रबंध कीते होए सन। बहुत सारे ऐसे त्यौहार ने, दिवाली है, दशहरा है, बसंत है, जिन्हां नूं सारे देश बड़े पुरातन समय तो मनाया जाता रहा। कुछ पिछे उन्हां दे इतिहास है, कई जरा इतिहास ने उन्हां दा संबंध साडियां रुत्तां नाल है। बसंत दा उहदे गल पोह माघ दा जरा पाला है, सर्दी है, उस तों बाद जदों सूरज नवें चक्कर विच आउंदा है और सूट के नाल सर्दी घटती है, लोगों के शरीर में भी राहत मिलती है, जिंदगी भी राहत मिलती है, फसलों भी राहत मिलती है, सारे पास जी बनस्पति है पशु पंछियों भी राहत मिलती है। और इस करके नाम बसंत, बसंत का मतलब है खुशियाँ, खेड़ा, खुशहाली, तरक्की, दिग, प्रेम, प्यार, एक बसंत के जो अर्थ ने। और बसंत की अहमियत देखद्या होया गुरु साहब ने बहुत सारे बसंत रुत के संबंध में संत राग दे विच बहुत सारे शब्द भी उच्चारण किए जो गुरु ग्रंथ साहब दे विच दर्ज ने। पर गुरमत अनुसार जी रुत है वो गर्मी सर्दी का हिसाब नहीं रखा गुरु साहब ने, रखा जो नाम दे विच रंगी हुई रूह है उसने गर्मी सर्दी हर सुख दुख खुशियाँ खेड़ा एक बराबर ने, उस सहज विच पाने विच जो विचरदा है।
केंद्र सरकार वालों 1 फरवरी नू बजट पेश किया जा रहा है, जिस नू लेके पंजाब दे किसानां दीआं इस बजट तो खास उम्मीदां ने। किसान यूनियन लखोवाल दे जनरल सकत्तर ते किसानां ने कहा कि सरकार नू किसानां दे विकास लई बजट विच विशेष तजवीज़ां लैके आउणियां चाहीदियां ने, क्योंकि देश दा किसान अज खुदकुशियां कर रहा है। भारतीय किसान यूनियन लखोवाल दे जनरल सकत्तर हरिंदर सिंह लखोवाल ने कहा कि मोदी सरकार ने वादा किया सी कि उह स्वामीनाथन कमीशन दी रिपोर्ट लागू करनगे ते हुण उहनां नू इह ऐलान कर देना चाहीदा है। नाल ही उहनां कहा कि किसानां दा पूरन कर्जा माफ होना चाहिए, इस तो इलावा किसान दिया नुकसानिया गई फसलों का भी मुआवजा उन्होंने मिलना चाहिए। केंद्र सरकार जिहड़ा 1 तरीक नूं बजट पेश करन जा रही आ, पहला भी इन्होंने 5-6 बजट पेश किए ने जिहड़े साडे नाल इन्होंने वादे किए सी भई स्वामीनाथन कमीशन मुताबक असीं तुहानूं किसानां नूं भा देवांगे। असीं इन्हां दी सरकार बनाई सी, अज भी असीं उही उड़ीक कर रहे हां भी आ बजट दे विच पूर्ण तौर ते ये सानू स्वामीनाथन कमीशन मुताबक जिहड़े आ वादे मुताबक भा अनाउंस करन, ते जिहड़ी MSP आ 2-3 फसलां दे जिवें MSP आ, उह सारियां फसलां ते सानू पूरी MSP दित्ती जावे। नंबर 2, पूरे तौर ते साडे किसानी कर्जे जिहड़े इन्हां दीआं गलत नीतियां केंद्र दीआं करके चढ़े ने, सरकारां दीआं नीतियां करके चढ़े, उह पूरन सारा कर्जा माफ़ी कीती जावे सारे किसानां दा, तां कि खुदकुशियां तों किसान बच सकन। इस नाल ही अजीत खबरां दा बुलेटिन खत्म हुंदा है। कुछ होर नवीं खबरां नाल फिर तो हाजिर होवांगे। तद तक लई आग्या दिओ, सत श्री अकाल।